मंकेरा हैदराबाद थल के करीब एक ट्रैक्टर ट्राली का हादसा। ट्राली उलट गई, जिसके नतीजे में ट्राली में सवार मुताद्दिद मुसाफिर शदीद जख्मी हो गए। हादसे की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 मंकेरा की टीम फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गई। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मी होने वालों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मंकेरा मुंतकिल कर दिया। हादसे की वजूहात ताहाल मालूम नहीं हो सकीं। रिपोर्ट इमाम बख्श टिवाना, ब्यूरो चीफ भक्खर।